guys, how's everybody doing? So today is the first day of my bike service. I'm just going for the first time to get an official checkup of my bike, and we'll get to know कितना ride कर लिया अभी तक मैंने. More or less 400 to 500 kilometers तो कर ही लिया होगा मैंने, or maybe more than that, तो पता चल जाएगा. So I'm all packed. It's afternoon in the which date it is? 16th. I don't know. I'm not sure. 15th February. So I'm heading. Let's go. सर्विसिंग करानी भी है. हाँ हेलो, कैसे हो? बढ़िया बढ़िया. आप लेट आ रहे हो. भाई मैं 3 बजे का भी स्लॉट बुक किया मैंने 10 बजे का 11 बजे का भी करा, 3 बजे का करा, कोई नहीं हुआ. देख रहे हो क्या हालत होगी. मैं कहा था सुबह सुबह. हेलो साहिल, कैसे हो? डोंट कॉल मी सर यार. घर से ही आ रहा हूँ. डोंट कॉल मी सर यार. कैसे हो? हेलो ब्रो, हाउ आर यू? नहीं यहाँ बस थोड़ा बहुत चल रहा है. वही इंजरी हो गई थी ना, तो अब तो सही है. 2.5 महीने हो गए अब तो. बस मैं निकल रहा हूँ राइड पे. थ्रेडिंग है, बहुत ज़्यादा पतली है ये. देख रहे हो? हाँ, इसमें भी थ्रेडिंग है.
बैग्स में? हाँ दोनों में दिखाएंगे, ये हाँ, फ्री हाँ। अब बोलते हैं इसको, ठीक है। इसको इसमें फिटाते हैं, अच्छा वो जो रैक बना हुआ है। रैक बनाओ हाँ, उसमें। अगर हम किसी ऐसे ऐसे डालेंगे ना हाँ घिसेगा वो। तो ये जाएगा ही नहीं। हाँ। ये मैंने किसी इंस्टा पे को देखा था मैंने, जो ऐसे कर देते हैं प्रॉपर। यार अभी तो मैकेनिज्म इसका अच्छे से सीखना पड़ेगा यार, अभी तो आप कर दे रहे हो। मैं तो इंस्टा पे देखता रहता हूँ, याहू मैकेनिक्स है हाँ। मैक्सिकन, और ज़बरदस्त मैकेनिक्स है। नहीं नहीं, मैं कह रहा हूँ आपका वर्क स्टेशन हो रखा है, उसमें मैं सामान रख दूँ अपना। अभी मैंने क्लैरिस लगा दिया वहाँ पे ना। यार आपकी चेन इतनी वाइट क्यों है, मेरी ऐसी क्यों है ब्लैक सी? यहाँ पे पूरा सेट चेंज है, कैसेट चेंज है पूरा। साफ सफाई करता रहता हूँ। भाई मैं भी करता हूँ, किससे करते हो? उसको करा आपने, ऑयल अच्छा डाला है बट उसको अच्छे से मेंटेन रखना है।